म्हणता एक दिवसाची तरी घुमत करतात किस्त ज़्यादा नव्हती अरे का ना लास्ट है ठीक है रिव्यू ना काढून होता हां नव्हतं या इकट वाय डबल आठ पीछे करनी और दोनों पीछा कर लेना पीछा पूरे नौ लगे उधर बहुत एक पूरा हो रहा है हाँ ये हो सकता है में तो ये हो गया ले सीधा सीधा हो मुंह नहीं सीधा ना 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 होता ना अगर हो तो देख ले सीधा करीने देन्यू अरे रुक जा आगे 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 से इन्हें कटवाए दूँ ना ना चल रहा ये दर्द बता कड़े कड़े चीज़ ये ये दोनों का ना है ढीला तो अड़वी है बहन पॉइंट आ रहा है तो ठीक है तो बताए अभी यार सही है ना ढीला छोड़ अड़ बता ठीक है मस्त है। चल पूरा बैठ दे बैठे ये भी ना क्या दे इधर छोड़ के इधर वो तो ही बड़ी बात बढ़ दो ना ना लोट दूसरा आराम दूसरा दूसरा कटी वैसे था हाँ लूज ढीला दो ढीला दो ढीला टाइट है थोड़ा हाँ लूज हाँ लूज आराम है बस बस ढीला दो उठ के है सीधा लो बड़े लोग सीधा लो इसके बाद पैर पकड़ो दोनों पकड़ दे आप दोनों को सीधा लो सीधा आड़ा देगा ना ना ठीक है ना थोड़ा लूज लूज करता लूज रख एक बार और ठीक है लूज दो तुम्हें दिनों ಏನು ಪಾಸ್ ನಾನು ಈಗ ಮರ್ಸಿ ಆ ತಡೆ ನೋಡಿ ಬಸ್ ಲೂಸ್
यो सब काट में चला अरे यार थोड़ी मेरे रात में ठीक है खड़ा हो नींद आएगी। अड़ लो टीवी से बैठ जा फोन आ गया वो एक देख लेना घुमा है। हाँ ओके मतलब 100 में करीब कितना दे रहा है 50 रह रहा है 50 है एक बार में 50 कम हो गया दोबारा आजिए। अरे इधर जाइए अरे मुंह चपला छोड़ ना मुंह मत कर बस देखिए नींद आई है कर दो बंद भाई। देख बता एक बार ओके हो गया। इलाज किसा है बढ़िया ले देगा डॉक्टर साहब ने कैसा इलाज किया भाई मोहित ये बता। सही किया कैसा इलाज किया? सही। वीडियो आगे कैमरे की तरफ। ए नंबर कर ला दी एक गर्दन कितनी मुड़ा तेरी देख मुड़ा कर देख पूरी मुड़ा है। बात है चल ठीक है कल एक बार और दिखा दिए कल एक बार फिर